जब हम मंदिर जाते हैं और घंटा बजाते हैं तो उसमें से एक ध्वनि निकलती है जिसमें 7 हीलिंग फ्रीक्वेंसीज होती है और ये फ्रीक्वेंसीज हमारे मस्तिष्क की लहरों को शांत करती है। घंटे की यह आवाज हमें अल्फा वेव स्टेट में प्रवेश कराती है जिससे हमें ध्यान बहुत आसानी से हो सकता है। इसीलिए मंदिरों के द्वार पे घंटा लगाई रहती है। तो आप जब भी मंदिर जाते हो घंटा जरूर बजाएं। उसके बाद आप शांत मन से भगवान की मूर्ति के सामने बैठे, आपको बहुत सुकून महसूस होगा।